आज हम बताएंगे तुम्हें 7 तार के कनेक्शन, टाइमर के कनेक्शन कैसे करें। ठीक है, देखो ये है पहली बजर की, ठीक, और ये हमारी इसके बाद हो गई दूसरी मैन, ठीक है ये, और ये हमारी तीन तार, ये जो हमारी पहली और ये, ठीक है ये तीन तार, ये हमारी है सेलेक्टर की, और ये हमारी है मोटर की रिवर्स फॉरवर्ड। अब देखो आपको कनेक्शन करके बताते हैं आपको। ये है सिलेक्टर, और ये सिलेक्टर में हमारी आई कॉमन, ठीक है जी। ये हो गई जो हाई और मीडियम, ठीक है, और ये हो गई हमारी मेन तार, और ये खाली मेन तार पे जोड़ेंगे, और चेक करना है तो इसको करके आ जाएगी। और ये हमारा लगे फिर इसके दो बल्ब, इनके एक एक तार दोनों साइड से ले लें और आपस में जोड़ दें। एक ये हो गया हमारा, एक ये हो गया, और एक तार ये हो गया मोटर। ठीक है, इसके बाद हो गया हमारा ये मेन हो गया, और ये हो गया हमारे मोटर के रिवर्स फॉरवर्ड, इसको हम लगा देते हैं। और ये हो गया हमारे दूसरे मोटर का फॉरवर्ड, तो हम इसको दे देते हैं लाइन। आपके करने लगे रिवर्स फॉरवर्ड में काम। और ये हमारा हो गया सिलेक्टर, तो हम चेंज कर देते हैं। जल्दी बंद होने लगी।